अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? ठीक हैं जी। आज आपको मिलते हैं हम अपने व्लॉग में कि हमने अपने गोल्डी के लिए क्या कुछ मंगाया। आज हमने गोल्डी की शॉपिंग की है, तो अब आपके साथ उसको अनबॉक्स करते हैं और आपको दिखाते हैं। आपको तो जैसे पहले पता ही है कि हमने गोल्डी के लिए बेड भी मंगवाया था। ये मिट्ठू का प्यारा प्यारा बेड है गोल्डी का, जो उसमें सोता है। हमने ये मंगवाए थे। हमने गोल्डी के ये पॉट्स भी मंगवाए थे, एक में वाटर, एक में उसकी फीड है जो ये बड़े शौक से खाता है। अब बारी आई उसके थर्ड गिफ्ट की। अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। लेकर आ रही हो ना? अति सीजर ले आई हो? ले आई हूँ। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। नहीं जी, आप कैमरा पकड़ेंगी, मैं अनबॉक्सिंग करूँगी। अच्छा चलो। तो कहते हैं क्या से? स्क्रैचिंग पोस्ट कहते हैं इसके। स्क्रैचिंग पोस्ट। ध्यान। आप भी अपने पेट्स के लिए मंगवाएं, डॉग के लिए, कैट के लिए। बर्ड्स के लिए भी इनके हाथ से मिल जाता है। ध्यान से उसके बॉल ना कट जाए। नहीं नहीं, बॉल नहीं काटना। और साथ इसके पीछे टॉय भी लगा हुआ है। टॉय लगा हुआ है? हाँ पीछे है, वो उतारती हूँ ना, खोलूँगी, इसको भी सैम्बल करेंगे। ये वाइट कलर का है। वाइट कलर का है, तो मैला नहीं हो जाएगा? अब क्लीन करना पड़ेगा ना बाहर। चलो देख लेंगे। रखना पड़ेगा। हाँ वो है ना हमारे पास फॉर्म। मिट्टी में बैठा रहता है, उसको वहाँ से जैसे ही आएगा लिटर बॉक्स से और आते साथ उसने इसके ऊपर जंप मारनी है। नहीं, वो अपने आप को ग्रूम करते रहते हैं कैट्स। तो कोई नहीं, उसको वॉश भी करवाना है ना, इसको नहलाना भी है। हाँ उसको लेके जाएंगे वेट के पास। शुक्र है हमारे सोफों की जान तो छोड़ेगा स्क्रैचिंग से। अम्मी के सोफे तो नहीं ना फटेंगे। वैसे भी उसने कोई नहीं फाड़ा। अच्छा, इतना अच्छा है मेरा गोल्डी। नहीं नहीं है तो बहुत हमारा अच्छा। चलो अच्छा मामी ले आ, पास आ जाओ पास आ जाओ। गोल्डी का रैबिट भी लगा हुआ है इस पे। हाँ ये इसके वो है ना, स्क्रब करेगा ना, स्क्रबिंग ब्रश है ये। इनको होती है ना अपने आप को, अपने चीक्स को बार बार स्क्रैच करने की, स्क्रब करने की। हाँ तो ये उसके लिए। फिर उसके बाद इसके साथ खेलेगा पेंडोलम के साथ। ये इसका रैबिट बैठा हुआ है, इसको भी हिलाएगा। और अब इसमें क्या है? पेट स्पॉट वाला वीडियो पेट स्पार्क है, petspark.pk। ओए अच्छा ये है पीहू का ना, ऑरेंज है। मसाया फार भी वो भी आने कैसे जोड़ना है? तो मैं जोड़ती हूँ, जाता है। ये इसके 3 पीसेस हैं, बॉल्स हैं। अभी हम आपको असेंबल करके ये दिखाते असेंबल हैं। करके दिखाते। अब हम इसको असेंबल करते हैं। मरियम कर रही है, रुक के मैं आपको दिखाती हूँ। इतना हमें गोल्डी नहीं महंगा पड़ा, शहज़ादा खुद ही आया हमारे पास, जितनी उसकी चीज़ें हमें महंगी पड़ गई। ये देखें जी, गोल्डी साहब के खिलौने। जुड़ गया है ना। नफाई। जुड़ गया। बॉल्स बाद में रख लेते हैं। गोल्डी आ जाओ। ये सारे हमारी मरियम सैफ अजीम के शौक़ हैं। मेरी बहन को गोल्डी से बड़ा प्यार है। गोल्डी के लिए सब कुछ हाजिर है इस घर में। आ जाए मिट्टू, आ गया मिट्टू, आ गया मिट्टू। ये लो गोल्डी, मिट्टा गोल्डी, खेल लो। ना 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 ना, कितना अच्छा लगेगा ये। गोल्डी खेल ले, गोल्डी को मज़ा आ रहा है। क्या सब कुछ आपके लिए है गोल्डी मिट्टू। ले लो।
गोल्डी खेल ले। गोल्डी देख तेरे लिए कितना ज़बरदस्त चीज़ें मम्मी ने मंगाई हैं। हाँ। ये देखो, तो शुक्र है मम्मी खुश हो गई। देखते सही जोई। देखो देखो देखो, नहीं ये पेंडुलम है। ये देखो जी, रैबिट भी है। इधर आ गोल्डी। गोल्डी गलियों में खेलने वाला। कोई बात नहीं, क्यों अब तो नहीं गलियों में खेलता, अब तो ये हमारा पेट है। अब तो ये हमारा मिट्टू है, ये तो हमारा मिट्टू है। ये तो मेरा मिट्टू है, ये तो मेरा मिट्टू है। ये तो मेरा मिट्टू है, ये तो मेरा मिट्टू है। ये देखो गोल्डी, मिट्टू तेरी नजर नहीं पीछे जा रही। ये लो बस। अब आपने देख लिया है हमारे मिट्टू के टॉयज़, और वो देखें वो कितना हैप्पी हो रहा है उनके साथ, कितना खुश होकर खेल रहा है। तो इसलिए आप भी जाएं, अपने पेट्स के लिए मंगवाएं, कैट्स के लिए, डॉग्स के लिए। पेट्स पार्क वालों से, डॉट पीके वालों से हैं, इनके पास बहुत सी वैरायटी है। आपको कुछ भी चाहिए तो आप मंगवा सकते हैं। तो इसका लिंक मैं दे दूँगी अपनी डिस्क्रिप्शन में, तो जाएं, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करके जाइएगा। अल्लाह हाफिज़। हमारा मिट्टू तो खुश हो गया। मिट्टू, गोल्डी मिट्टू, अल्लाह हाफिज़।